أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. صدق الله العظيم. جزاك الله خير. جزاك الله خير. اس کے بعد آگے کی کارروائی کے لیے میں ہمارے اس پروگرام کے شروع کرنے کے لیے میں دعوت دیتا ہوں برادر عبد الصمد احمدی صاحب جو کہ آج کا سیکنڈ سیشن کو آگے بڑھائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ وکفا والصلاۃ والسلام علی عباد الرصفا وعاقبۃ لمن اتقى. قال تعالی فاعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ولقد نجینا بنی اسرائیل من العذاب المہین من فرعون انہ کان عالیا من المسرفین. صدق اللہ العظیم. سامعین, کل کی ہماری نشست میں نے آپ کے سامنے بنی اسرائیل, ارض فلسطین اور سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے خاندان کے تعلق سے کچھ باتیں پہلے اجلاس میں رکھی تھی. آج میں اسی سلسلے کو آگے بڑھاؤں گا. تو کل کی گفتگو میں سوال جواب کے اختتام پر برادرم سید اظہر صاحب نے ایک یہ معروضہ پیش کیا تھا کہ کون سی کتابیں اس موضوع سے پڑھنا مفید رہے گا, اور میں نے کہا تھا کہ کل یعنی کہ آج کا اجلاس میں انہی سے شروع کروں گا. تو کچھ کتابیں ہیں جس کو میں ریکمینڈ کروں گا پرسنلی کہ اس کو پڑھنے سے بنی اسرائیل کی پرانی اور نئی تاریخ ہمارے سامنے آ جائے گی. تو ایک چیز تو یہ ہوگی کہ میں کتاب کی آپ کو جو ہے شکل دکھا دوں گا, نام بھی بولوں گا. البتہ ایڈمنز میں اظہر بھائی بھی ہے, احمد بھائی بھی ہے, تو وہ لوگ چارٹ میں ٹائپ کر دے کتاب کا نام سن کر, بعد میں اگر کوئی دیکھنے والا دیر سے جوائن بھی کرے گا تو اس کو جو ہے ٹائٹلس نظر آتے رہتے کہ پڑھنے کے لیے یہ ریفرنشل بکس بینیفیشل رہتے. تو سب سے پہلے نمبر پہ ڈاکٹر اسرار احمد صاحب کی یہ کتاب ہے بیان القرآن. تو بیان القرآن دراصل ان کی وہ ویڈیو تفسیر ہے قرآن کی جو وہ دنیا کے مختلف مقامات پہ ریپیٹیڈلی پیش کرتے رہے. بعد میں اس ویڈیو تقریر کو اسکرپٹ میں ڈھال دیا گیا اور پھر کتاب کے فارم میں کمپائل کر دیا اور وہ ایک ریویو کر کے اس کو پبلش بھی کرا دیا. اس پہ کوئی کاپی رائٹ ریزرو نہیں ہوتا, دنیا کے مختلف لوگ اس کو فری میں چھاپتے ہیں اور اس کے اوپر کوئی رائلٹی کلیم ان کی طرف سے نہیں ہے. تو بیان القرآن میں سورہ بنی اسرائیل جہاں شروع ہوتا ہے یا سورہ اسراء جہاں شروع ہوتا ہے اس کے پہلے دو رکوع کی تفسیر جس میں اسرار احمد صاحب نے بنی اسرائیل کے عروج و زوال کی تاریخ بیان کی ہے, بہت جامع انداز میں, اشارے کی زبان میں, زیادہ ڈیٹیل میں نہیں جاتے ہوئے کام کی ساری باتوں کو انہوں نے کور کیا تھا. تو پہلے بیان القرآن نمبر پہ میں نے پیش کر دیا. دوسری کتاب جو ریکمینڈیڈ ہو سکتی ہے وہ ہے مولانا سید ابو العلیٰ مودودی کی کتاب, نام ہے یہودیت و نصرانیت. تو یہ جو کتاب ہے یہودیت و نصرانیت, یہ دراصل
मौलाना मौदूदी के जो राइटिंग्स तफ़ीमुल कुरान में आए थे यहूदियों के जो जुड़े हुए ईसाइयों से जुड़े हुए उन चीज़ों का डिस्क्रिप्शन अलग से एक जगह पे कंपाइल कर दिया। तो ये भी बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल किताब है। इसके पढ़ने से यहूद मज़हब की, यहूद कौम की और नसरानियों की और ईसाई मज़हब की तारीख हमें मिल जाती है कुरान के हवालों से। तो यहूदियत व नसरानियत दूसरी किताब है। और अगर पढ़ना चाहते हैं तो सूरह बनी इसराइल, सूरह ताहा और कुरान मजीद में या बनी इसराइल के तौर पे जहां चार बार बनी इसराइल को मुखातिब करे उन आयात की तफसीर आप तफ़ीमुल कुरान से भी पढ़ सकते हैं। उसके बाद में एक किताब है, बहुत दिलचस्प टाइटल है, अर्जुल कुरान, तारीफ अर्जुल कुरान। तो ये जो किताब है अभी मैं आपको जो दिखा रहा हूँ ये सैयद सुलेमान नदवी साहब की किताब है, जिसके अंदर सुलेमान नदवी साहब ने कुरान में मस्कुरा सारे ज्योग्राफिकल साइट्स का डिस्क्रिप्शन दिया है। अभी पुरानी तारीख के हिसाब से था, यानी जब इंडिया में कॉलोनियल राज चलता था, ब्रिटिश राज, उस मौके पर तो सैयद सुलेमान नदवी साहब ने कुरान में मस्कुरा ज्योग्राफिकल साइट्स की हिस्ट्री तारीख अर्जुल कुरान के नाम से पेश कर दी। तो उसके अंदर अर्ज फिलिस्तीन, अर्ज शाम और मिस्र, ये सारे इलाकों की हिस्ट्री भी आ जाती है। इसी टाइटल के साथ अर्जुल कुरान, सफ़रनामा अर्जुल कुरान के नाम से मौलाना मौदूदी के सफ़र की एक रोदात भी है। तो ट्रैवलिंग की जो रोदात होती है उसको बोलते हैं मेमोयर। तो सफ़रनामा अर्जुल कुरान मौलाना मौदूदी का जो था वो मौलाना मौदूदी ने खुद नहीं लिखा, सफ़र में उनके साथ थे एक मुतरजिम साथी आसिमुल हदात साहब, उन्होंने उसको जो है पेन डाउन किया। तो सफ़रनामा अर्जुल कुरान मौलाना मौदूदी के साथ में वो करते हुए उसको कंपाइल किया। तो उनके सफ़र में भी वो लोग अर्ज फिलिस्तीन को गए और पहरे मुर्दार को, डेड सी को भी देखे और बैतुल मक़दिस की भी जो है वो सारे मुख्तलिफ मुकामात को देखे, अक्सा को भी देखे और हैकल सुलेमानी को भी देखे। तो ना सिर्फ वो, उसके फोटोग्राफ्स भी है। तो पहले ब्लैक एंड वाइट में आता था, अब नया जो लेटेस्ट आ रहा है वो कलर्ड वाला, कलर फोटोज के साथ में आ गया। तो अर्जुल कुरान के सफ़रनामे में मौलाना मौदूदी ने जो साइट्स देखी थी उसका भरपूर डिस्क्रिप्शन हमको तफ़ीमुल कुरान में जगह जगह मिलता है। तो जहाँ बनी इसराइल की हिजरत के तस्वीरें आएंगे तो आप देखेंगे कि मौलाना मौदूदी ने इतने अच्छे अंदाज में उसको बयान किया कि कैसे वो जो है पहले यहाँ से फिलिस्तीन से निकल के पहले मिस्र पहुँचे शाम से, फिर वापस निकल के दोबारा जो है मुल्क शाम को आ गए इस तरीके से। तो अब ये तो भी वो बातें जो क्लासिकल हिस्ट्री से लेकर आज से तकरीबन 70 साल पहले तक की बातों को कवर करती थी। थोड़ा इसी सिलसिले की एक और जो है कड़ी है, पुराना नाम अगर आप देखेंगे तो द ज़ियोनिस्ट प्रोटोकॉल इसका नाम था, अब नया नाम ऐसा हो गया। तो यहूदियों का जो मंसूबा था ज़ियोनिस्ट मूवमेंट के तहत, उसके लिए उन्होंने ये किताब तैयार की, वर्ल्ड कॉन्क्वेस्ट थ्रू वर्ल्ड गवर्नमेंट, या फिर द ज़ियोनिस्ट प्रोटोकॉल्स या जेविश प्रोटोकॉल्स भी बोलते हैं। तो ये जो लिखने वाले थे ये ज़ियोन मूवमेंट के डॉक्यूमेंट से चुरा कर बाद में एक रशियन ने जो है इसको लिखा। तो वो जो रशियन था जिसने उन चीज़ों को जो है कंपाइल किया था उसका नाम है ए नाइलस, सरगई ए नाइलस। अभी इसका उर्दू तर्जुमा भी आपको मिलता है, यहिया खान साहब इसके उर्दू मुतरजिम है, यहूदी प्रोटोकॉल्स के नाम से उर्दू में मिलता है। इंग्लिश जो नाम था उसका वो मैंने आपको पहले दिखा दिया। तो ये भी आउटडेटेड है, ज़ियोन मूवमेंट की वो सारी बातें चालाकियाँ जिसकी बुनियाद पर ये इसराइल स्टेट कायम करना चाहते थे, तो ये सारी बातें उन्होंने पेश कर दी जिसकी बुनियाद पर स्टेट मिल गया उनको। इसमें जो बातें हैं, स्टेट कैसा मिलेगा, क्या हमको उसके लिए जो है तदाबीर करना है, क्या मंसूबे बनाना है, क्या चालें चलनी है, पॉजिटिव सेंस में और नेगेटिव सेंस में, उसका डिस्क्रिप्शन जो था वो है। तो दुनिया से इस चीज़ को खुफिया रखा गया लंबे अरसे तक। तो ज्यूइश प्रोटोकॉल जो है आमतौर पर मार्केट में मिलती नहीं थी। जब यहूदियों ने ये महसूस किया कि अब इसको मार्केट में आने से हमारे पर्पस पे कोई ख़तरा नहीं है, तब ये चीज़ मार्केट में इजीली अवेलेबल होती है, मिलती है। तो ये किताबें, अब आते हैं एक ख़ास किताब, ये है तारीख बैतुल मक़दिस। इसको बहुत ज़्यादा मैं रिकमेंड करूँगा, अब तक जितनी मैंने किताबें लिखी उसमें रैंक वन पे ये आनी चाहिए, तारीख बैतुल मक़दिस। तो तारीख बैतुल मक़दिस के राइटर मुस्तफ़ा मोहम्मद ताहान है, इख़वानुल मुस्लिमीन के एक मुर्शिद आम गुजरे हैं, उनका नाम था हसन अल हुज़ैबी। तो हसन अल हुज़ैबी के ज़माने में इख़वान की पाबंदी लग गई और 67 अरब वॉर जो है, सारे कंट्रीज़ अरब 6 कंट्रीज़ मिलकर हार गए थे। उस पीरियड में ऐसे ही परेशान होकर
हसन अल हुजैबी की मजलिस में, जो कि वो मुर्शिद आम थे, प्रेसिडेंट थे इख्वान के, तो उनके सामने बात आई कि फिलिस्तीन का क्या होगा। तो उन्होंने उस मौके पे कहा था कि तुम्हारे दिल में उसको लेकर फिक्र है, तो फिर ऐसे करो कि उसकी तारीख को तुम महफूज करा दो। अगर तुम तारीख को लिख दोगे, महफूज कर दोगे, आने वाली नस्लें उसे पढ़ेंगी, आगे के मनसूबों पर वो काम करेंगे, वो चलाएंगे। हमारे हिस्से का हम काम कर लिए और हम बेबस है, अब हुकूमतें जो है हार गई है, हम पे खुद पाबंदी लग गई है मिस्र पे, हम यहाँ से तड़प सकते, बेचैन हो सकते, वहाँ जाके अमली तौर पे कोई तदाबीर अभी नहीं कर सकते, तो कम से कम हम ये कर सकते कि उसकी हिस्ट्री को हम प्रिजर्व कर दें, ताकि हमारी नस्लें उसको पढ़ के आगे के प्लान्स को जो है वो रूब अमल ला लें। तो मुस्तफ़ा ताहन साहब ने बैतुल मक़दस की उस तारीख को, तहजीबी कश्मकश को बहुत दिलचस्प अंदाज में पेश कर दिया। तो उसके अंदर कुरान से और मजहबी हवालों से उसके तकद्दस को भी बयान किए, सियासी जो उसके अंदर उतार चढ़ाव उथल पुथल भी उसको भी बयान किए, और बालफोर डिक्लेरेशन, इसराइल का क़याम, उसके बाद पे इसराइल से होने वाली 57 की लड़ाई, 61 की, 67 की, तो ऑलमोस्ट लेटेस्ट तक की हिस्ट्री इसके अंदर कवर होती है। सातवां टाइटल है यहूदी, मगरिब और मुसलमान। ये बहुत ज़बरदस्त मजमुआ है, कलेक्शन है आर्टिकल्स का, यहूदी, मगरिब और मुसलमान, ये डॉक्टर उबैदुल्ला फहद फलाही का कंपाइल किया हुआ कलेक्शन है ख़ास। तो उन्होंने 30 साल के अरसे में, 30 ईयर्स के स्पैन में, मुख्तलिफ सेमिनार्स और मैगजीन्स में आने वाले आर्टिकल्स में से खास खास चीज़ों को चुन के एक मजमुआ तैयार किया। तो यहूदी, मगरिब और मुसलमान, इस कलेक्शन में आप देखेंगे कि दुनिया के मुख्तलिफ मुकामात पर रहने वाले लोग जिनका दिल फलस्तीनी को लेके तड़पता, तो फिलिस्तीन की मोहब्बत में जो कुछ लिखते बोलते उसमें के चुनिंदा, अब ये बोल सकते हैं कि मुख्तलिफ मोतियों में से चुन चुन के हार बनाए, तो वैसा जो है। तो अप्लाइड वाला पार्ट आजकल हम कॉलेज में जब जाके पढ़ते, यूनिवर्सिटीज में पढ़ते, तो मेन सब्जेक्ट से अप्लाइड वाले सब्जेक्ट की इम्पोर्टेंस ज़्यादा होती। तो यहूदी, मगरिब और मुसलमान ये अप्लाइड आर्टिकल्स का मजमुआ है, जिसके अंदर इसराइल के बनने से फिलिस्तीन का क्या होगा, फिलिस्तीनी कौम का क्या होगा, वहाँ के असरात दुनिया के पॉलिटिक्स पे और दुनिया की इकोनॉमी पे कैसा पड़ेंगे, डायरेक्टली इनडायरेक्टली वो चीज़ें भी इसके अंदर कवर होती है। तो ये चीज़ें थी जिसको पढ़ने से एक बहुत अच्छी अंडरस्टैंडिंग सब्जेक्ट की हमारे अंदर आ सकती है। अब इनसे हटकर मजीद आते हैं अपने मौजू के ऊपर। तो आज मुझे आपके सामने जो चीज़ें रखनी है वो है बनी इसराइल का मुल्क शाम को, फिलिस्तीन को छोड़कर मिस्र में जाके आबाद हो जाना। तो तारीख कुरान मजीद में सूरह यूसुफ के अंदर बहुत अच्छे अंदाज में आई है कि याकूब अलैहिस्सलाम, जिनको घर में इसराइल बोलते थे, उन्होंने दो शादियाँ की, तो पहली बीवी से 10 बेटे हुए थे, दूसरी बीवी से 2 बेटे हुए, कुल 12 बेटे। तो छोटी बीवी के बेटों में एक थे यूसुफ, उनके छोटे भाई थे बिन्यामीन। अब ये बिन्यामीन बिन्यामीन बन जाता है। ये दुनिया के अंदर दो जुबानें ऐसी हैं जिसके अंदर या जीम से बदलने की तारीख हमको मिलती है, एक संस्कृत है और एक हेब्रू है। संस्कृत में भी जा और या बदल जाता है जब उसे रत्नागिरी या देवनागिरी हिंदी में ढाला जाता है, और हेब्रू से अरबी में ढाले तो वहाँ पे भी जीम या में बदल जाता है। जैसे मिसाल के तौर पे हिंदुस्तान की एक दरिया है, एक स्टेट तक तो उसे आप यमुना कहते हैं, जैसे ही एक स्टेट का बॉर्डर क्रॉस हो गया तो जमुना हो जाती है। यानी जो नदी दिल्ली में यमुना कहलाती है, यूपी में दाखिल होकर वो जमुना बन जाती है। ऐसे ही अरब के लोगों में बहुत सारे नामों में से जीम को या से बदलने की आदत पुराने ज़माने से है। जापान है, तो अगर जापान की कोई बनी हुई चीज़ आती है, मेड इन जापान, तो वो लोग लिखते हैं सनाफिल याबान, तो जापान को याबान कहते हैं। ऐसे ही याकूब, तो वो हो गया जोसेफ, यूसुफ, यूसुफ का हो गया जोसेफ, याकूब का हो गया जेकब, और योहाना का हो गया जोहाना। तो इस तरीके से या जीम से बदलते जाता है। तो बिन्यामीन उनके पास में हिब्रू में हो जाएगा बिन्यामीन। ये दो भाई थे, छोटी बीवी के 2 बेटे और बड़ी बीवी के जो है 10 बच्चे, जो सब मिलकर एक साथ एक ही घर में रहते थे। यहाँ तक कि जब बच्चे बड़े हो रहे थे तो छोटे भाइयों में अब 11वें नंबर पे है यूसुफ। यूसुफ को ख्वाब देखे, वालिद से आके बयान किए कि ख्वाब देखा, वो जो है 11 सितारे है, चांद सूरज है, मेरे सामने जो है वो सजदा कर रहे हैं। तो वालिद भी नबी थे, उन्होंने इशारे को समझ लिया कि मुस्तकबिल में ये बच्चे को अल्लाह ताला नबूवत से नवाजने वाला है। तो अपने
दूसरे बेटों के मिजाज से वाकिफ थे, इस वजह से वो बोले कि तुम बयान ना करो तुम्हारे भाइयों से। बच्चों में हसद है, एक किस्म की आपस के कॉम्पिटेटिव स्पिरिट जो है लिमिट से थोड़ा ज्यादा ही है, तो वो अवॉइड कराना चाहते थे। मगर इंसान को जिस चीज से रोक के कई बार वो उस चीज को कर देता है गलती से, तो जिससे मना किए थे वो चीज सामने आ गई, भाइयों की हसद पड़ गई। पहले ही अब्बा जो है बच्चे का ज्यादा ख्याल करते थे, अब ये ख्वाब देखने के बाद यूसुफ का तो और ज्यादा ख्याल कर रहे थे, तो भाइयों जो है नाराज हो गए। बहरहाल उनको जो है घर से ले गए, ले जाके जंगल में जो है छोड़ दिए सूखी बोली में, और काफिला गुजर रहा था तो निकाल कर उनको ले जाकर मिस्र के बाजार में बेच दिया। वो वहां पर मिस्र के एक प्रोविंशियल गवर्नर अजीज के जो है पास पहुंच गए, और फिर वहां पे जुलेखा का वाकया हुआ, जेल हो गई। जेल से जो है छूटे तो फिर मिस्र के हुक्मरान के मुशीर बन गए। तो ये यूसुफ अलैहिस्सलाम की तारीख है। यूसुफ अलैहिस्सलाम जब वहां पर हुक्मरान के मुशीर बन गए तो ये वो दौर था जबकि पूरी दुनिया में सूखा पड़ा था। ऐसा बहुत कम होता है कि पूरी दुनिया में एक ही साथ में फेमाइन आ जाए। फेमाइन हमेशा, सूखा हमेशा मखसूस जगहों पे अलग अलग सीजन में आता है। तो उस जमाने की जितनी आबादी थी वो तीन कॉन्टिनेंट में ही बसी हुई थी, एक था एशिया, दूसरा था अफ्रीका और तीसरा था यूरोप। अमेरिका उस वक्त तक जो है इंसानों की आबादी के लिए डिस्कवर नहीं हुए थे, ऑस्ट्रेलिया भी उस वक्त तक डिस्कवर नहीं हुआ था, या अगर हो भी गया था तो रिकॉर्ड्स में था इंसानी आबादी वहां बसी हुई नहीं थी। तो इन तीन कॉन्टिनेंट्स पे इंसानी आबादी बसी हुई थी बकसरत, उनकी सल्तनतें कायम थी, नस्ल दर नस्ल लोग जो है वहां पर बस रहे थे, जी रहे थे, सियासी निज़ाम जो है बना रहे चला रहे थे। तो हम देखते हैं कि वहां से निकल कर मुल्क शाम से अर्ज फलस्तीन से होते हुए वो मिस्र में दाखिल हुए। मिस्र में यूसुफ अलैहिस्सलाम जो है वो पहले तो गुलाम, गुलाम से कैदी, और कैदी से मुशीर खास हो गए। तो ये जो चेंज था मुशीर खास का, उस फेमाइन के बेहतर सिस्टम के लिए उनको हासिल हुआ था। तो उन्होंने अपने हाथ में उस अथॉरिटी को लेकर गवर्नमेंट सिस्टम के चलाने की इतने अच्छे अंदाज में सिस्टम चलाया कि न सिर्फ अपनी कंट्री के लिए रिजर्व तैयार कर लिए 7 सालों में ताकि आने वाले 7 साल की कुछ बेहतर इंतजाम हो, बल्कि दूसरे कंट्रीज की मदद के लिए भी रिजर्व। तो कुरान में अगर हम पढ़ते हैं तो अरबी में बहुत अच्छे टर्म्स हमको मिलते हैं, जैसे है आतेनाहु खजाइनिल अर्ज, अल्लाह ताला ने उनको जमीन के खजानों की चाबियां दे दी थी। जब आप इस छोटे से फितरे का खजाइनुल अर्श का डिस्क्रिप्शन तफासीर में पढ़ेंगे तो जमीन के खजानों के माने अंदर से निकलने वाले मिनरल्स नहीं है, मदनियात नहीं है, बल्कि वहां पर जमीन के खजानों से जो माने मुराद है वो यह है कि जमीन की पैदावार, उसमें सिर्फ मिनरल नहीं आते, उसमें क्रॉप यील्ड्स भी आती है। अब क्रॉप यील्ड्स बोल दिए तो फिर लोग बोलेंगे फ्रूट्स, तो बोले वो भी आते, हर वो चीज जिसकी पैदावार के लिए जरफेस मिट्टी दरकार है, उन सारी चीजों को खजाइनुल अर्श में जो है काउंट किया जाएगा। तो अल्लाह ताला ने यूसुफ अलैहिस्सलाम को ताबीरु रोया का इल्म दिया था, ख्वाबों की ताबीर। अल्लाह ताला ने यूसुफ अलैहिस्सलाम को खजाइनुल अर्श से नवाजा था, जमीन के खजानों की मालूमात इल्म से, ताकि वो ज्यादा से ज्यादा जो है वहाँ पर क्रॉप यील्ड को बढ़ा दे। आज भी दुनिया में बायोटेक्नोलॉजिकली लोगों के रिसर्च होती रहती है ताकि छोटी जमीन के रकबे पे ज्यादा अनाज उगा सके। और दुनिया में हम सुनते रहते कि वो क्या बोलते हाई यील्ड वैरायटी सीड्स तैयार हो गए हैं, अभी बायोटेक्नोलॉजी के जरिए से भी बहुत सारी चीजें तैयार हो रही। तो हाई यील्ड वैरायटी सीड्स का फायदा ये होता है कि वो छोटी सी जमीन पर ज्यादा अनाज जो है उगा सकते हैं। तो अब आजकल कैलकुलेशन होते हैं अनाज के, तो पर हेक्टर का कैलकुलेशन होता है, एक हेक्टर में कितने क्विंटल या कितने टन अनाज उगा। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने इरीगेशन की टेक्निक्स को वहाँ पे जो है रीसेट करवा कर, लोगों के जो है बजट सिस्टम को बैलेंस करवा कर ऐसा इंतजाम किया कि वो जो यील्ड होती थी वो अपने कंट्री के लिए सफिशिएंट करवा दी, सरप्लस करवा दी, इतनी सरप्लस करवाई कि उसको प्रिजर्व कराने का इंतजाम कराना पड़ा। तो फूड कॉरपोरेशंस का जो तसव्वुर है उस हिस्ट्री में यूसुफ अलैहिस्सलाम के ज़माने का जो डिस्क्रिप्शन है वो बहुत अच्छे से आना चाहिए, जो कि आता नहीं है। फूड कॉरपोरेशंस दुनिया में जब कायम होती हैं तो उनके सबसे पहले ऑब्जेक्टिव होते हैं कि ऐसे गोडाउन हो जहाँ पे प्रिजर्व किया जाए अनाज को। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने वैसे गोडाउंस वहाँ पे तैयार करवाए जिसके अंदर अनाज को प्रिजर्व किया जा सकता था, एक दो दिन के लिए नहीं, 7 साल के लिए उसको प्रिजर्व करने के इंतजाम होते थे। तो उस मौके पर उस फेमाइन कंडीशन से बचने के वास्ते दूसरे मुमालिक से भी लोग अनाज हासिल करने आते थे, तो सब्सिडाइज रेट पर या ऐसे ही फ्री में लोगों को अनाज की सप्लाई भी होती थी। तो उस जमाने से ही हम देखते हैं कि पॉलिटिकल सिस्टम के अंदर ये मैत्री फ्रेंडशिप तो रिलेशनशिप्स का रिकॉर्ड हमें मिलता है कि अगर
इंटरनेशनल कोई क्लाइमिटी है तो फिर उसके रिजोल्यूशन तक, उसके सॉल्व होने तक दो ममालिक या दो से ज़्यादा ममालिक आपस में दोस्ताना ताल्लुकात रखेंगे, एक दूसरे की मदद करेंगे। तो ये सियासत की तारीख की पुरानी जो है उसूल है। अब हम देखते हैं कि दुनिया में एक वबा आज फैले हुई है, जिसकी वजह से मैं आपको वाया फ़ोन मिल रहा हूँ, वरना लाइव प्रोग्राम होते थे वरंगल सिटी के अंदर आकर आपके जो है किले की मस्जिद में बैठकर, अब नहीं हो सकता था, फोन के जरिए से हो रहा। तो इसमें भी हम देखते हैं कि कंट्रीज के दरमियान में रिलेशनशिप की वही पॉलिटिकल प्रिंसिपल्स इन्वॉल्व है। मुश्किल हालात में दो ममालिक के रहने वाले एक दूसरे के मददगार बन रहे हैं। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम की तारीफ से भी ये चीज़ हमारे सामने आती है कि एक एक्सट्रीम कंडीशन थी, नेचुरल फेमाइन था, ड्राउट कंडीशन थी, उसमें जो है अनाज की सप्लाई वो जो है लोगों को भी कर रहे थे। तो ऐसे में उनके भाई बंधु अनाज हासिल करने के लिए मिस्र का सफर करते हैं। फर्स्ट विजिट होती है, यूसुफ पहचान लेते, भाई नहीं पहचानते। सेकंड विजिट होती है तो यूसुफ एक सेटअप के जरिए से अपने छोटे भाई को रोकने में कामयाब हो जाते, बड़े भाइयों को भी जो उसका एहसास हो जाता, गलती की माफ़ी मांग लेते, भाई माफ़ भी कर देते, बोलते जाओ अब्बा जान को वापस लेके आओ। तो जो वालिद बेटे से बिछड़ गए थे, कई सालों के बाद बचपन में छोटा सा बेटा जवान होकर सल्तनत का मुशीर बनकर जो है वालिद से मिलता है। तो फिर वालिद साहब को लेकर भाई वापस आते हैं, वहाँ पर उन लोगों की मुलाकात होती और सारे भाई जो है अपने भाई यूसुफ के सामने, यानी याकूब अलैहिस्सलाम के 11 बेटे यूसुफ अलैहिस्सलाम के सामने झुक जाते हैं। तो वो ख्वाब जो था उसकी ताबीर सच्ची हो गई और फिर वो वापस नहीं जाते, क्योंकि अब इनकी तो ड्यूटी है, ये फराइज पे जो है मामूर है हुकूमत के, तो वापस नहीं जाते। तो वो अपने भाइयों के साथ वहीं पर जो है सेटल करने का इंतज़ाम कर देते। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम के 11 भाई उनके साथ मिस्र में ही सेट हो गए। फिर चूँकि पोजीशन अच्छी थी, देखने में खूबसूरत थे, इंतजाम से लोगों का दिल जीते हुए थे, तो कौम के लोगों से यूसुफ की रिश्तेदारियाँ जो है बन गई। भाइयों की भी शादियाँ वगैरह कुछ पहले से हुई थी और कुछ जो है यहाँ आल फिरौन के दरमियान में आके हुई। फिर ये लोग उनके साथ में रज बस गए, ये 12 भाई आल फिरौन के साथ में उसी शहर में रज बस गए। और यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने भाइयों की जो है सलाहियतों के हिसाब से उनसे भी मुख्तलिफ किस्म के काम खिदमत वगैरह लिए, जाहिर बात है कोई ऐसा तो नहीं छोड़ देंगे आप पे भरोसा। तो उस वजह से उन लोगों को मिस्र में सेट होने का मौका मिल गया। फिर उनकी जो नस्लें वहाँ पे हुई, इनके बाल बच्चे जो है वो वहीं पे सेट होने लगे। और फिर दीन की तबलीग भी तो जारी रही, यूसुफ अलैहिस्सलाम तो जेल में भी दीन की तबलीग कर रहे थे। जब उनके दोनों साथी जेल में ख्वाबों की ताबीर पूछते आए तो वो ताबीर देने से पहले ही जो है उनसे दावत की बात शुरू कर देते थे, अरबाब मुतफरिकुना खैरुन अमिल्लाहुल क़ायदुल वार, क्या एक खुदा बेहतर है या मुख्तलिफ खुदा बेहतर है। अब देखिए जो जेल में है वो रिहाई के वास्ते तड़पता है, लेकिन यूसुफ अलैहिस्सलाम की नज़र में उससे ज़्यादा ज़रूरी है कि इंसान जिहालत से रिहाई हासिल करे। तो कैदियों से भी वहाँ पे तौहीद की बात की है और छूटने के आने के बाद भी वो तौहीद की बात कोई पेश करते हैं। फिरौन है वक्त का बादशाह, उसके सामने भी वो तौहीद की बात कोई पेश करते हैं। तो यहाँ पर यूसुफ और उनके भाई बंधु जो वाकयात थे उसमें दावत और तबलीग का काम कंटिन्यू जारी रखे। उस वक्त तक यहूदियत कोई नस्ली मजहब नहीं था, याकूब अलैहिस्सलाम बाहयात थे और उनके बच्चे उनकी तालीम तरबियत के मुताबिक इस्लाम की तबलीग करते थे। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अब हालांकि कई सालों से लगातार हम मुसलमान जो है इसके ऊपर अपना एतराज जताते आ रहे, मगर मगरिब पे उसको फ़र्क नहीं पड़ रहा, बल्कि अब तो पूरी दुनिया उसको मानने लगी है। तकलीफ इस बात से होती है कि दुनिया में एक बड़ी तादाद मुसलमानों की भी एक गलत आइडिया को मानने लगी कि नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने से इस्लाम का आगाज़ हुआ। ऐसा नहीं है, पहले इंसान पहले नबी आदम अलैहिस्सलाम से ही इस्लाम का आगाज़ हो गया। ज़मीन पर जैसे अल्लाह ने अपने खलीफा के तौर पर इंसानों को बसाया, तब से इस्लाम का आगाज़ होता है। एडवेंट ऑफ इस्लाम की हिस्ट्री को हम नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर से नहीं शुरू करना, आदम अलैहि सलाम से शुरू करना। हर नबी ने इस्लाम को पेश किया, उनकी कौम भी इस्लाम के मानने वाली कौम, और उन लोगों ने अपने अपने नबियों की पैरवी में उस वक्त जो भी तालीम थी इस्लाम की, उनके नबी की बताई हुई तालीम ही होती थी। आज अगर कोई इस्लाम है तो वह आखिरी नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई तालीमात है। तो नबी जो आखिरी में आए उनकी तालीमात आखिर तक क़यामत तक रहेगी। अब कोई दूसरा नबी आने वाला नहीं है, तालीमात में तब्दीली भी नहीं हो सकती। तो ये वो जो तारीख थी उसके अंदर अगर हम देखें तो याकूब अलैहिस्सलाम उस वक्त इस्लाम के नुमाइंदे, उनका घर का नाम इसराइल, उनके जो 12 बच्चे थे वो मिलाकर बनी बनी इसराइल। तो यही बनी इसराइल ही थी उस वक्त उनके इस्लाम की नुमाइंदा कौम थी, इनकी नस्लें ही थी जो वहाँ पर इस्लाम की नुमाइंदा बनी। मिस्र की सरजमीन में, किप्तियों की सरजमीन में इस्लाम का झंडा इन लोगों ने उठाया। इनकी दावत और तबलीग के नतीजे में
बहुत बड़ी तादाद वहां पर मुसलमान हुई। फिर इनके आपस में रिश्तेदारियां शादियां वगैरह हुई, जिसकी वजह से वो नंबर बढ़ता गया, यहाँ तक कि वो नंबर इतना बढ़ गया कि बनी इसराइल की तादाद हजारों लाखों में हुई। जब इतनी बड़ी तादाद वहां पर हो गई तो वो खुद सल्तनत की पॉपुलेशन का एक परसेंटेज बन गए बाजाबता। मगर होता वो ये दुनिया में कि जिसको उरूज मिलता उसको जवाल भी मिलता। तो जहाँ यूसुफ अलैहिस्सलाम की हुस्न तदबीर की वजह से इज्जत का मुकाम उनको मिला हुआ था, उनके बाद में जो लोग आए उनके अंदर वैसी सलाहियतें नहीं थी, उन लोगों ने वैसी खिदमत ठीक अंदाज में अंजाम नहीं दी, जिसके नतीजे में मिस्र के अंदर बनी इसराइल के लोगों का पहले जैसा रुतबा और मुकाम नहीं रहा, और वक्त के चलते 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 वो फेवरेट ग्रुप से लोगों की जो है डिसलाइक लिस्ट में आना शुरू हो गया। इसी बीच में हम देखते हैं कि जब हुक्मरान नालायक किस्म के आते हैं तो उनके वज़रा और मुशीर भी मस्खरे जोकर बन जाते हैं। तो फिर आल फिरौन ने कुछ ऐसे लोगों को अपना हुक्मरान चुना जो सिर्फ अपनी तारीफ सुनना पसंद करते थे, नतीजतन उसके अतराफ में घिर कर जमा होने वाले भी वैसे आ गए जो सिर्फ उसके जयकारे भरते, उसकी तारीफ करते और रियलिटीज उसके सामने डिस्क्राइब नहीं करते, प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने की बात ना करते। इस बीच में जब कभी भी कुछ झगड़ा होता शाही खानदान में, एक शहजादे के बजाय दूसरे शहजादे को रुतबा दिलाना है, तो ऐसे मौके पर साजिश बहुत ज़बरदस्त मसाला होती है। उस मसाले से इंसान जैसा चाहे वैसा मज़ा हासिल कर सकता। तो एक साजिश पेश की गई कि अगर बनी इसराइल की कौम इस इलाके में बाकी रही तो फिर हमारी बादशाहत को खतरा है। इस आइडिया को इस तरीके से बयान किया गया बार बार कि उसको लोगों ने मानना शुरू कर दिया। तो कल भी मैंने अपनी गुफ्तगू में बात रखी थी कि दो तीन बातें उस जमाने में जो होती थी आज हिंदुस्तान के अंदर वैसी बातें होती हैं। तो एक बात ये थी कि देखो ये जो बनी इसराइल यहाँ पे आकर बस गए हैं ये बाहर के लोग हैं, ये नेटिव्स नहीं है, नॉन नेटिव्स है। दूसरी ये कि देखो उनका अपना कल्चर है, उनकी अपनी लैंग्वेज है, उनकी अपनी आइडेंटिटी है, यानी वो अपनी आइडेंटिटी को छोड़ने तैयार नहीं है, मर्ज होने तैयार नहीं। तीसरा ये है कि आहिस्ता आहिस्ता इनका नंबर बढ़ रहा है, ये वक्त के साथ में डोमिनेंट हो जाएंगे और फिर हमारा कल्चर, हमारा रिलीजन, हमारी आइडेंटिटी बाकी नहीं रही। ये तीन बातें थी। चौथी बात उसमें मजीद ये ऐड हो गई कि इनकी वजह से हम सबका खातिमा हो जाएगा, बादशाह का बादशाह गया तो उसके पीछे कौन भी चले जाते। अब ये जो नफरत की सियासत है उसके यही चार बुनियादी उसूल है जो शुरू से चलते आए हैं और आगे भी चलते रहे। मिस्र की सरजमीन कोई प्योर कल्चर की जमीन कभी नहीं रही, ये मैं मेरी दिल से बनाए से दावा नहीं पेश कर रहा हूँ, ये एक हिस्टोरिकल फैक्ट है कि मिस्र की सरजमीन कभी भी कोई प्योर कल्चर की सरजमीन नहीं रही। अगर हम देखें हिस्ट्री के अंदर तो हमें मिलता है कि खिप्तियों के ऊपर पहले ग्रीक्स का इम्पैक्ट था, उनके साथ में जो है मिक्स होकर कोई चीज़ बनती थी, बाद में इनके ऊपर रोमियों का इम्पैक्ट आ गया तो रोमन्स के साथ मिलके जो है कोई चीज़ बनती रही। तो हम देखते हैं कि इनके जो है बादशाहों के घरानों में क्लियोपात्रा भी पैदा होती और उधर जो है रोम से सीजर भी पैदा हो जाते और जो है अलेक्जेंडर भी पैदा हो जाते। अलेक्जेंडर आकर यहाँ पर हुकूमत की तरफ से शहर भी बसा के चले जाता। अस्कंदरिया नाम है उर्दू में, हम बोलते हैं इंग्लिश में बोलते हैं अलेक्जेंड्रिया। तो समंदर के दरमियान से ज़मीन काट कर जो रास्ता निकाला गया था ताकि मेडिटेरेनियन सी को नीचे रेड सी से जोड़ा जाए, वो रास्ता स्विस कैनाल जो कहलाता है, स्विस कैनाल अलेक्जेंड्रिया के ही किनारे पे बसा हुआ है। तो तारीख में ये हमेशा मुख्तलिफ कल्चर्स का एक मिक्सर ही बनकर सामने आया। अगर उनके दरमियान में एक और कल्चर याकूब अलैहिस्सलाम के बच्चों की वजह से मिल जाता तो कोई बुरी चीज़ नहीं थी, मगर वो जैसा कि मैं कह रहा था कि नफरत की सियासत के वास्ते हमेशा एक दुश्मन चाहिए होता है जो कि कमज़ोर भी हो और जिनके अंदर अहलियत ना हो कि वो रिटेलिएट कर सके। तो उस वक्त बनी इसराइल वो कमज़ोर दुश्मन था और आज हिंदुस्तान में हम कमज़ोर हैं। उधर उन लोगों में सलाहियत नहीं थी कि वो कौम का जवाब देते या उसकी जो है कुछ तैयारियां करते। खैर वो नस्ली जो है हुक्मरान थे, नस्ली उनके मजाहिब थे, उनके खिलाफ में बनी इसराइल के चलने की स्ट्रेटजीज अलग होती। हमारी जो सरजमीन है हिंदुस्तान की, जिस मुल्क में आज हम बसे हुए हैं, यहाँ के हालात वैसे नहीं है, यहाँ कोई नस्ली हुक्मरानी नहीं है, यहाँ पे कोई खानदान जो है राज नहीं करता, ये तो जमहूरियत है। जमहूरियत के हिसाब से मंसूबे हमको कुछ बनाने पड़ेंगे, कुछ काम हमको करना पड़ेगा, वरना अंजाम जैसा वहाँ पे बुरा हुआ अंजाम यहाँ पे भी बुरा होता।
उसमें जो बुनियादी चीजें थी वो ये थी कि इब्तदान तो बनी इसराइल दावत और तबलीग का काम बहुत अच्छे से करते रही बहुत लंबे अरसे तक, लेकिन फिर एक वक्त ऐसा आया, मोड़ एक ऐसा आया तारीख में कि उन लोगों ने उस दीन को नस्ली दीन में बदल दिया जो कि यूनिवर्सल था। अब यूनिवर्सल के बजाय वो ये बोले कि नहीं, हमारी नस्ल से जो बच्चे पैदा होते जो चलते उनका ही ये मजहब रहेगा। तो आल फिरौन को कन्वर्जन का हक अब हासिल नहीं रहा। आल फिरौन अपने ही कल्चर और लैंग्वेज और अपने रिलीजन को लेकर चलते रहे, किप्तियों का अपना एक अलग रिलीजन, और बने इसराइल जो थे वो उस वक्त के अपने आप को मुसलमान भी कहते, मोहित भी कहते, अल्लाह के जो है मानने वाले अपने आप को कहलाते, और अपने सिलसिले में नबियों के भी जो है दावेदार हो। तो इस बीच में वो साजिश नफरत की जो थी वो और अच्छे अंदाज में कामयाब हो गई। सेम हमारे पास भी होगा, हम भी दावत तो तबलीग का काम ना करें, बाप के बाद दादा के बाद बेटा बेटे के बाद पोतरा ही मुसलमान बन के अपने अपने घरों तक महदूद रहे, वहां भी निशान मिटा तो यहाँ भी निशान मिटेगा ना। तो ये दावत इस्लाम की दावत मुझसे आपसे निकल के हिंदुस्तान की आवाम तक पहुँचना नहायत ज़रूरी है। ना पहुँचे, हम ऐसे ही रिजर्व बैठे रहे तो फिर जवाल का ये जो है दरवाज़ा बन जाता। एक तो चीज़ ये है। दूसरी चीज़ ये है कि बनी इसराइल उस सरजमीन पे बहसत गुलाम रहे, उनकी शरारतों को देखते हुए उनके अंदर लीडरशिप की कमी को देखते हुए बनी इसराइल को सर्विस के लिए मखसूस कर दिया गया, उनसे सारे जो है खिदमत के काम लिए जाते थे, ना वो हुकूमत में शरीक ना वो हुकूमत के मशवरों में शरीक। तो सिस्टम को अलग अलग खानों में बांट कर जो सबसे अदना और हकीर किस्म के काम के लिए खाना होता उस बॉक्स में इनको फिट किया जाता था। अब वही हिंदुस्तान में भी चाल चल रही है। मुस्तकबिल को अगर हम देख रहे फोरकास्ट करना चाहते हैं तो यही होगा कि जैसा वहाँ पर बनी इसराइल को गुलाम बनाया गया और नीच अदना काम उनके लिए मखसूस किए गए, हिंदुस्तान में भी वो काम मुसलमानों से लेने की ख्वाहिश लोग रखते हैं। तो वर्ना सिस्टम में जो सबसे नीचे का वर्ण था अब उसको मुसलमानों से रिप्लेस करने की तैयारियां बड़े जोरों शोर से शुरू हुई और उसके असरात सामने आना शुरू हो गए हैं, लगातार हो रहे हैं। और हम ऐसे गाफिल बैठे रहे तो वो दिन दूर नहीं कि अब जो हमारे बच्चे छोटे हैं जवान हुए तक उनको जो है फिर वैसी गुलामी की जिंदगी गुजारना पड़ सकता। अगर हम होश के नाखून नाच लिए अपनी इसलाह करें तो हो सकता है कि ये मुश्किल हालात का जो अंदेशा है वो कुछ दिन और आगे टल जाए, मगर असल तब्दील उसी वक्त आएगी जब वाकईतन हम अमली तौर पर सच्चे पके मुसलमान बन के दुनिया में बताएंगे, खौल से और अमल से इस्लाम को सही तौर पर रिप्रेजेंट करेंगे। अब वहाँ यूसुफ अलैहिस्सलाम के छोड़ने के बाद इस कौम की इब्तदाई हालत अच्छी रही, फिर उसमें बिगाड़ आया। उस बिगाड़ में लीडरशिप की कमी थी, उस बिगाड़ में लोगों की आपस की जो है अदावतें थी, इतिहाद का टूटना था और कौम के साथ जो है मिलकर गद्दारियाँ करना था और जो है दौलत की लालच थी। ऐसा नहीं कि गुलाम है तो गुलाम है, गुलामों में ऐसे बड़े बड़े दौलतमंद भी पैदा हो रहे, खारून जैसे दौलतमंद भी पैदा हो रहे। एक तरफ तो नीच अदना हकीर, दूसरी तरफ दौलत की ढेर के ढेर जमा होकर खारून जैसे भी बन जा रहे, ये भी सामने है। तो अलगर्स इस कौम की जुबो हाली में कुछ नेकोकार थे जो तड़पते थे, कुछ ऐसे मजलूम थे जिनकी आहें अल्लाह के अर्श तक पहुँचती थी। तो अल्लाह ताला ने इन लोगों से नजात का वादा किया हुआ था, उनकी नजात के इंतजाम भी किए गए, उनके रहनुमाई के लिए उनकी नजात के सामान के लिए अल्लाह ताला ने बनी इसराइल में अपने नबी के भेजने का पहले से कुछ इशारा ऐलान वगैरह कर दिया था। अब वो सब उसके मुंतजिर थे, वो आएगा वो हमें नजात दिलाएगा। तो कुछ दरबारी मुशीर कुछ काहिन कुछ जादूगर आल फिरौन के गए और वक्त के हुक्मरान रमेसिस के पास जाके इस बात पेश कर दिए कि बनी इसराइल के अंदर ये चर्चे चल रहे हैं कि उनको नजात दिलाने वाला आएगा बहुत जल्द, अभी नहीं है मौजूद, पैदा होगा, परवरिश होगी, बड़ा होगा, नजात दिलाएगा। तो उसके वजीरों से उसका मशवरा हुआ। तो फिरौन का बड़ा जालिम एक वजीर था हामान, हामान ना होता तो शायद फिरौन मुसलमान भी बन जाता था, दावत भी कबूल कर लेता था मूसा अलैहिस्सलाम की, लेकिन उसकी पीछे से जब तक जो है फिरौन को क्या कहना चाहिए गुमराही हासिल रही, रहनुमाई तो नहीं बोलेंगे, वो क्या रहनुमाई है, वो तो जहालत की है, जहन्नुम की तरफ की रहनुमाई है। तो हामान था जो कि उसको हमेशा बिगड़े हुए रास्ते पे डटकर रहने पे मजबूर करता था। तो उसने कहा कि देखो बनी इसराइल में नजात दहिंदा पैदा होगा तो हम क्यों ना अभी से उसकी मनसूबाबंदी कर दें कि उनके पास बच्चे ही ना पैदा हो। लिहाजा उन्होंने फैसले के मुताबिक बच्चों को मारना शुरू कर दिया, गुलाम कौम के अंदर किसी के जो है बच्चे पैदा नहीं होना, बेटे बेटियां सब मरना शुरू हो गए धड़ाधड़, बच्चों के मरने से सदमे से वालिदैन में भी कुछ जो है मरने लगे। तो बोले अगर इस अंदाज में अगर हम जाएंगे तो फिर गुलाम बाकी नहीं रहते, खिदमत कौन करेंगे।
गुलाम गुलाम की हैसियत में बाकी रहना, ये भी एक ऑब्जेक्टिव है पॉलिटिकल सिस्टम का। तो ब्रूटल पॉलिटिकल सिस्टम के इस ऑब्जेक्टिव के वास्ते ये तय किया गया कि एक साल जो बच्चे पैदा होते हैं उनको जो है छोड़ो, एक साल के बच्चों को मार दो। तो पहले बेटों को मारते थे, बेटियों को छोड़ते थे। कुरान में डिस्क्रिप्शन करते हुए अल्लाह ताला ने बताया कि आल फिरौन का जो जुल्म था, ताना बलाउन अजीम, बहुत बड़ी आजमाइश था। कुरान डिस्क्रिप्शन में कहता है यूसुफ भी हूं अबना हूँ यस्ता हूँ निशा हूँ, बेटों को काट देते हैं, बेटियों को छोड़ देते हैं। तो फिर उसके अंदर पॉलिसी पे थोड़ा सा जो है नरमी लाते हुए एक साल काटेंगे, एक साल छोड़ देंगे। जिस साल छोड़ना था हारून पैदा हो गए, जिस साल काटना था मूसा पैदा हो गए। अब फिर कुरान पूरा डिस्क्रिप्शन बयान करता कि कैसा मूसा अलैहिस्सलाम की वालदा को वही की गई कि बच्चे को तुम जो है अल्लाह के ऊपर भरोसा करते हुए दरिया में छोड़ो। तो उन्होंने जो है एक लकड़ी के पेठी में या टोकरे में किसी चीज़ पे मूसा अलैहिस्सलाम को डालकर दरिया में छोड़ते हैं, और वो एक नहर के ज़रिए से फिरौन के ही किले में दाखिल हो जाती, और वहाँ फिरौन के पास में ही मूसा अलैहिस्सलाम की परवरिश होती। माँ दूध पिलाने के लिए जाती, बहन रास्ता देखी थी, वो सारे डिस्क्रिप्शन जो है हमको मिलते हैं। इसका बहुत बड़ा हिस्सा जो है कुरान में बयान हुआ है। दरमियान के बहुत सारे मिसिंग लिंक्स थे, उसको हमारे मौरखीन बनी इसराइल की किताबों से ढूंढ के ला के फिल अप द ब्लैंक कर दिए। तो उसमें बात चीज़ें अच्छी आ गई, बात चीज़ें बुरी आ गई, थोड़ा उसका ख्याल हमको करना चाहिए। तबरी और इब्ने कसीर जिस तरीके से तारीख और तफसीर में उसका डिस्क्रिप्शन देते हैं, वहाँ पे दोनों ने भी बहुत से जगहों पे कोट कर दिया कि हम ये लाए तो बनी इसराइल से, मगर ये रिलायबल नहीं है। ये रिलायबल है क्योंकि हदीस में आया। तो इन चीज़ों को भी गौर से देखना चाहिए। अब हम लोगों में बास बुराइयाँ हैं। एक बुराई ये है कि हम सब अजूबा पसंद मिजाज के लोग हैं, मिराकुलस चीज़ों को देखना पसंद करते हैं, करामती चीज़ों के जो है ख्याल है हमको, हलीफ अल्लाह की जैसी दास्तानें होना हमको, सुपर नेचुरल कहानियाँ होना। तो इस चक्कर में होता यह है कि हवाले वाली चीज़ों को डिस्क्राइब करने से बीच बीच में स्टोरी कटते चले जाती, तो हवाले पूरे माइनस कर दे के स्टोरी को कंटिन्यूस कर देते, तो वो बन जाती नानी माँ की कहानी। तो जिन नबियों की हयात पढ़कर हमारे अंदर हरकत पैदा होना था, वो सुना के हमारे नानियाँ दादियाँ हमको सुलाए रातों में, जिनसे जगाने का काम लेना था वो हमारे लिए लोरी बन गई। इसीलिए कहता हूँ कि हमको किताबों के हवालों से बातों को पढ़ना चाहिए, याद भी रखना चाहिए कि कौन सी बात सच्ची है, कौन सी बात झूठी है। सुपर नेचुरल हर चीज़ नहीं होती, हर चीज़ अजूबा नहीं होती, हर चीज़ जादू नहीं होती, हर चीज़ करिश्मा नहीं होती। बस चीज़ों को प्रैक्टिकल आंखों से भी देखने की ज़रूरत है, प्रैक्टिकल अंदाज में समझने की भी ज़रूरत है। तो मूसा अलैहिस्सलाम की परवरिश जो है फिरौन के जो है दरबार में, उसकी आवत जावत, उसके महल में जो है उनकी सारे इंतजाम अल्लाह ताला की तरफ से हुए। कैसा इंतज़ाम अल्लाह ताला करता है, देखिए जो मिटाने के दर पे है उसके घर पे परवरिश हो रही है। उस वक्त तक खुद फिरौन को कोई बेटा नहीं हुआ था, बाद में फिरौन को बेटा हुआ, तो फिर दोनों की शहजादों के तौर पर ही परवरिश हुई। जब जवान हो गए मूसा अलैहिस्सलाम, उस वक्त तक भी जो है वो खुल के नहीं आया राज के है कौन, आइडेंटिटी क्या है। तो कुरान वो वाकया पेश करता है कि मूसा अलैहिस्सलाम जब जवान हुए तो उन्होंने वहाँ पर एक बावर्ची और फिरौन की फौज के एक कारिंदे के दरमियान में झगड़े को देखा। पहला दिन झगड़ा था, मूसा अलैहिस्सलाम ने छुड़ाने की कोशिश की और फिरौन का कारिंदा बदतमीजी किया, जवान खून है बदतमीजी को बर्दाश्त नहीं कर सका, जुल्म अपनी आंखों से देख के खामोश नहीं बैठ सका, मारे, ताकत ज्यादा थी, मारने से मौत वाकई हो गई, मालूम नहीं था किसी को। कुछ अरसे बाद फिर एक मरतबा वही आदमी है और फिर फौजी से झगड़ा हो रहा है। मूसा अलैहिस्सलाम फिर वो मंजर देखे, बोले कि तुम फिर ये जो है यहाँ पे झगड़ा। तो अब उनके दिमाग में ख्याल हो ना हो जरूर ये आदमी भी कुछ गड़बड़ हो सकती कि इन्हें जो है जब लकड़ियाँ बेचता तो कुछ डील करता होगा और बाद में फिर उसे मुकरता होगा। बात चल रही है तो मूसा अलैहिस्सलाम जरा डट के बात करते, डर के बोला भाई मेरे को तुम उसके जैसा ना मारना था, ना जैसा उसको मार दिए थे। तब राज खुला के भाई फिरौन के एक कारिंदे का जो कत्ल हुआ था उसमें मूसा का हाथ। अब उसकी इंक्वायरी हुई तो मूसा अलैहिस्सलाम यहाँ से निकल के गए, उनके बाद जो है बात सामने आ गई कि उनका ताल्लुक बनी इसराइल से है, निशानियाँ कुछ थी उनके, वो निशानियों से भी उनको चीज़ें मालूम हुई, जाके फिर वो अपनी जो है वालदा से भी मिले, भाई से भी मिले, और फिर वो फिरौन के महल को छोड़ने पे मजबूर हो गए। तो मिस्र की सरजमीन को छोड़कर वो फिर एक मरतबा बॉर्डर क्रॉस करके वापस आते हैं मुल्क शाम, वाया फलस्तीन। वाया फलस्तीन होकर वो मुल्क शाम पहुँचते हैं, तो वहाँ पर जो है वो कुएँ पे पानी पिलाते, वो दो बेटियाँ जाके घर में खबर देती कि एक नौजवान मदद किया तो हम जल्दी बकरियों को पानी पिलाने में कामयाब हो गए। वालिद बिन अबी थे, उनका नाम शोएब अलैहिस्सलाम किताबों में आता है,
वो जान गया कि शरीफ आदमी है, वरना मेरी कौम के अंदर तो ऐसी शराफत नहीं है कि तो मासूम बेटियों की जो है बकरियों को जल्दी पानी पीने का लोग मौका दे। तो बुला भेजते कि बुला, अगर शरीफ आदमी है तो मैं ही उसको जो है काम पे रख लेता हूँ। और मूसा अलैहि सलाम को भी वहाँ पर उस वक्त टेम्पररी शेल्टर की ज़रूरत थी, तो एक बहन गई बुलाने शराफत के साथ। मूसा अलैहि सलाम जो है वो सफ़र करके वापस आए। देखिए पर्सनल बायोग्राफी मूसा अलैहि सलाम की सुनाना नहीं है, इसलिए मैं वो डिटेल्स में नहीं जा रहा हूँ कि मैं आगे रहता हूँ तो पीछे रहना, नहीं तो लोग बोलते औरत बच्ची को फॉलो कर रहा था, ये सारी चीज़ें माइनस है। आप लोग अपने तौर पर पढ़ ले सकते हो उसको। अगर कोई पढ़ना चाहता है दो किताबें रिकमेंड करता हूँ, इब्ने कसीर की क़िसस नबीन से हटकर, एक है हमारे अबू अब्दुल हई फारूकी साहब की किताब, अबू सलीम अब्दुल हई साहब जो किताब लिखे नबियों के क़िस्से, अच्छी किताब है। दूसरी है अमतुल्ला नसीम की, उसके अलग अलग हिस्से हैं अमतुल्ला नसीम के, ये जो अरबी में लिखे थे अलीमिया नदवी क़िसस नबीन, उन्हीं की बहन है अमतुल्ला नसीम, उन्होंने उसका उर्दू में तर्जुमा कर दिया। तो उसमें वो नबियों के क़िस्से चार हिस्से हैं छोटे छोटे, कोई ख़रीदना चाहे तो 125-150 रुपये में आ जाते, पर बहुत अच्छे है वो, पढ़ेंगे तो मोरल एस्पेक्ट उसके अंदर बहुत अच्छे अंदाज में बयान हुआ है। और अगर वो इंग्लिश में पढ़ना चाहते हैं तो इंग्लिश में भी बहुत सारे राइटर की किताबें हैं। एक इसमें मशहूर राइटर है अब्दुलरहमान शाज, उसमें स्टोरीज ऑफ द प्रॉफिट आप पढ़ सकते हैं उनके जो लिखे हैं। या मोहम्मद रफ़ी एक राइटर है आदम से मोहम्मद तक, उनकी किताब उर्दू है, उसका इंग्लिश भी मिलता है। बल्कि आजकल एक ऐसी आधी पढ़ी लिखी आधी अनपढ़ जो है कौम भी पैदा हो गई, उसको रोमन होना ट्रांसलिटरेशन में होना, तो रोमन में भी आ गया आदम से मोहम्मद तक, वो भी पढ़ सकते हैं। मगर हम रिकमेंड नहीं करेंगे रोमन, या तो आप अपने लैंग्वेज की इस्तेताद को बढ़ाइए, इंग्लिश में अच्छे बनिए या उर्दू में अच्छे बनिए, प्योर रहिए, ऐसा मिक्स कल्चर लेकर अपनी जो है आइडियोलॉजी को इम्प्योर नहीं करना चाहिए। मौजू पे वापस रहते हैं, मूसा अलैहि सलाम जाते हैं मिलते हैं शोएब अलैहि सलाम से, डील होती है 8 साल अगर आप हमारे बकरियों का जो है ख्याल करें तो आपकी खिदमत के सिले में एक बेटी की शादी में आपसे कर देता हूँ, 2 साल मजीद करें तो मेहर भी अदा हो जाता। तो मूसा अलैहि सलाम ने डील को मंजूर कर लिया, 8 साल वो बकरियाँ चराते रहे, उसके बाद में 2 साल मजीद चराए, 2 बेटियों में से एक बेटी के साथ उनकी शादी हो गई, किताबों में नाम आता सफूरा बेटी, सफूरा से शोएब अलैहि सलाम ने मूसा अलैहि सलाम की शादी कर दी। तो फिर वो उनको लेकर अपने वतन वापस आ रहे हैं। अब देखिए एक डिकेट उसमें से गुजर गया, एक डिकेट के बाद वो वापस आ रहे हैं अपने मुल्क। तो रास्ते में अल्लाह ताला ने मूसा अलैहि सलाम को नबूवत से नवाजा। तो पूरा वाकया तूरे सीना पे हुआ था। तूरे सीना कहाँ है? तूरे सीना है मिस्र के बॉर्डर पर, उससे गुजर कर आप आगे बढ़ेंगे तो फिलिस्तीन शुरू होता है। अगर आज के मैप में हम देखते हैं तो फिलिस्तीन का बॉर्डर और इजिप्ट का बॉर्डर जहाँ पे जुड़ता है उस पॉइंट को कहते हैं राफा, राफा का बॉर्डर, वो पार करके आना जाना रहता, जमीन से जो ताल्लुक है अफ्रीका और एशिया का वो राफा के जरिए से। तो मूसा अलैहि सलाम तूरे सीना से गुजर रहे थे तो अल्लाह ताला ने उनको नबूवत से नवाजा। अब सूरह ताहा के जो है अंदर आप देखेंगे तो पूरी तफसील आपको मिल जाती है, सूरह ताहा के पहले दूसरे रुकू के अंदर आप वादी मुकद्दस में है, जूते उतार के आइए, आप वहाँ नबी बना रहे हैं, ये आसा हमारी निशानी है, ये जेब में हाथ डाल के निकाले तो जो रोशनी आ रही है हमारी निशानी है, ये सारा डिस्क्रिप्शन हमको उसी में मिलता है। तो मूसा अलैहि सलाम अपनी बीवी को लेकर वहाँ से वापस मिस्र आ गए और आकर अपने जो है भाई हारून के साथ में उनके घर में है। अब फिरौन के पास तो जा नहीं सकते, मर्डर का भी चार्ज है उनके ऊपर और बगावत का हुकूमत सल्तनत के खिलाफ उसका भी चार्ज है, तो दोनों चीज़ें हो रही। फिर हम देखते हैं कि मूसा अलैहि सलाम जैसे ही पहुँचे तो बनी इसराइल के अंदर इब्तदान उसकी खुशी नहीं है, जहाँ वो लोग दुआएं करते थे कि हमको नजात दिलाने वाले आता, जालिम से हमको छुड़ा था, दूसरी तरफ जब मूसा अलैहि सलाम आए तो उनको वैसी खुशी का इजहार नहीं कर रहे जैसा कि करना चाहिए, जिसके बारे में उनको मालूम है, जिसकी वो इंतजार में उम्मीद में बैठे हुए थे। आ गया तो उसके साथ में ताल्लुक वैसा गर्मी वाला नहीं है, सर्द किस्म का ताल्लुक है। मूसा अलैहि सलाम अपने भाई को लेके फिर उनके दरबार में पहुंचते हैं, उसको मुखातिब करते हैं, उसके सामने इस्लाम को पेश करते हैं और कई साल कई बार पेश करते रहे, अल्लाह की कई निशानियां उसको बताई गई, वो जो है दरिया का पानी बदल जाना, मेंढकों का आना, अनाज में सुरसुरियाँ और कीड़े पैदा हो जाना, मुख्तलिफ चीज़ें थी, कई निशानियां हैं जो कि फिरौन और उसकी कौम को बताई गई। जादूगरों से कंपटीशन भी हो गया, कंपटीशन में मूसा अलैहिस्सलाम जीत भी गए, जादूगर तो मुसलमान हो गए लेकिन आल फिरौन मुसलमान नहीं हुए। कभी दिल में कोई ख्याल पैदा हो भी जाता फिरौन के रेमेसिस के मैं मुसलमान हो भी जाऊँ तो हामान फिर भटका देता। तो इस प्रोसेस में दावत के मुख्तलिफ पहलू बहुत वाजे होकर सामने आ जाते।
क्योंकि मेरा मौजू अर्ज फिलिस्तीन और बनी इसराइल की तारीख बयान कर रहा है, इसलिए मैं दावत वाले मौजू को खोल के डिस्क्राइब नहीं कर सकता डायरेक्टली रिलेशनशिप में रहने के बावजूद। अलबत्ता गुजारिश जरूर करूंगा कि हमको जरूर पढ़ना चाहिए वो क्या मराहिल थे और क्या मदारिस थे जिसमें मूसा अलैहिस्सलाम ने फिरौन और उसके दरबारियों के सामने, उसकी कौम के सामने इस्लाम को पेश किया। चैलेंज भी हुआ तो कैसे हुआ, एक्सेप्ट कर तो कैसा करे, जवाब दे तो कैसा दे। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने इत्माम हुज्जत के तौर पर दावत तबलीग के जितने मराहिल थे वो सारे मुकम्मल किए। दरमियान में कौम की तरबियत के लिए, इसी बनी इसराइल की तरबियत के लिए जो कि याकूब अलैहिस्सलाम के बच्चे थे, उनकी रहनुमाई के लिए उन्हीं में से एक मूसा अलैहिस्सलाम को चुना गया था। मस्जिद बनाने का भी हुक्म आया था तो मस्जिद भी बनाए थे, वहाँ पे लोगों को जो है इबादत के लिए जबा भी करते थे। यहाँ तक कि वो वक्त मुकर्रर आ गया कि अल्लाह ताला की तरफ से ऐलान किया गया कि अब तुम इस कौम को लेकर ये मुल्क छोड़कर निकल जाओ, इसलिए कि अब ये लोग जो है तुम्हारे को छोड़ते नहीं, तुम्हारी दावत को कबूल भी नहीं करते। हर तरीके से पेश करके देख लिए, कोशिश पूरी हो गई, इत्माम हुज्जत का ऐलान अल्लाह की तरफ से होगा। तब मूसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल की पूरी कौम को जो है लेकर मिस्र की सरजमीन से निकलते हैं। तो वहाँ पर ऐलान अल्लाह ताला की तरफ से जो था वो ये था कि हम वादा करते हैं तुम्हें एक ऐसी ज़मीन पर भेजेंगे जो कि लैंड ऑफ मिल्क एंड हनी होगी। अब ये उनकी किताबों में लिखा हुआ है लैंड ऑफ मिल्क एंड हनी, ऐसी सरजमीन जहाँ पर दूध की आपको जो है ज़्यादा मिकदार मिलेगी और शहद भी ज़्यादा मिलेगा। तो अभी दुनिया में तीन मुकामात का शहद बहुत ज़्यादा मशहूर है, फ्लेवर के लिहाज से बहुत ज़्यादा मशहूर है। नंबर वन पे आता है यमन का शहद। जंग की हालत की वजह से यमन पंचर होके है, वहाँ से अब शहद मिल नहीं सकता, मिल जाए तो भी बहुत ज़्यादा महंगा पड़ेगा। दूसरे नंबर पर जो शहद बहुत मशहूर है वो शहद है ईरान की जो पहाड़ियाँ हैं, खाहफ कोहे खाफ बोल के आप सुनते हैं, कोह फारसी में बोलते पहाड़ को, खाफ उसका नाम है। कोहे खाफ की परियां भी मशहूर है, होती नहीं मालूम किसको भी मशहूर है ऐसे ही। तो कोहे खाफ के इलाकों में वैली से जो शहद आता वो भी बहुत मशहूर है। और तीसरा जो कि यूरोप में ज़्यादा पसंद किया जाता है वो अर्ज़ शाम और फिलिस्तीन का शहद है। वहाँ पे जैतून के दरख्तों के ऊपर और दीगर दरख्तों के ऊपर जो शहद के पट्टे बनते हैं, उनके फूलों से रस चूस कर जो शहद तैयार होता है उसका फ्लेवर ही कुछ और होता। मौका आया हम भी जो है उससे कुछ मुस्तफीज हुए, उसके बाद आपके सामने अब तारीफ करने के उस शहद का जायका हिंदुस्तान के शहद के जायके से ज़रा अलग है और बहुत अच्छा है ना। यहाँ की बड़ी मक्खी में वो मज़ा है ना छोटी मक्खी में वो मज़ा है, इसलिए कि यहाँ के फूल अलग है, यहाँ का क्लाइमेट अलग है, यहाँ के जो फल है वो भी अलग है, वहाँ के फूल वहाँ के क्लाइमेट वहाँ के फल अलग है। एक बात ये, दूसरी बात ये कि अल्लाह ताला ने उस ज़मीन को बरकत की ज़मीन करार दिया और उन दरख्तों को उन बागों को वहाँ से पैदा होने वाली पैदावार को अपनी निशानी के तौर पे पेश किया। अब वो कल बात आई थी वतीनी वज़ैतूनी वतूर सिनीन की तफसीर पढ़ेंगे तो उसमें चीज़ें आ जाती, लिहाजा फिर रिपीट नहीं करता हूँ। तो वादा था कि उस ज़मीन में तुमको भेज रहे हैं जहाँ पर तुमको कसरत से दूध मिलेगा, यानी अनाज की पैदावार इतनी होगी कि तुम्हारे जानवरों को चौपायों को चरने के लिए बहुत चारा मिलेगा और जब वो चारा हरा भरा ताज़ा खाएंगे तो ज़्यादा दूध देंगे और फिर दरख्तों बागों जंगलों की वजह से शहद भी मिलेगा और दूध का शहद का मज़ा लेने के लिए जो अमन व अमान चाहिए वो भी मैसर होगा, तभी तो बैठ के उसका मज़ा लेंगे। जंग हो रही, जान बचाने के वास्ते इधर से उधर भाग रही, ना माल की हिफाजत का कुछ इंतज़ाम है ना जान की हिफाजत का कुछ ठिकाना है, क्या जायका लेते। तो इसके एक ऐलान में कई ऐलान सीधा सीधा आ गए, प्रॉमिस्ड लैंड में तुमको भेजते हैं, लैंड ऑफ मिल्क एंड हनी में भेजते हैं। बनी इसराइल ने चंद सालों की कोशिश के बाद अपने कारोबार से उसको लैंड ऑफ मिल्क एंड मनी बना दिया, बिजनेस कर करके दौलत इतनी बटोरी जमा की। तो वो जो सफ़र था वो भी तारीफ में बयान हुआ है कि उसकी फ़ौज फिरौन की पीछा करती आई, अल्लाह ने उनको बहर कुलसुम में डूबो कर गर्क कर दिया, फिरौन आल फिरौन सब वहाँ पर डूब कर ख़त्म हो गए और बनी इसराइल को अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम के जरिए से नजात दी। अब ये प्रॉमिस लैंड में आने के दरमियान में रास्ते में जिस तरीके से कुड़ते थे, ताने मारते थे, तकलीफ देते थे मूसा अलैहिस्सलाम को, इसकी पादाश में जगह जगह पे इन लोगों को हल्की सजाएं देती गई अल्लाह ताला। फिर जब यहाँ लाकर बसा दिया तो यहाँ पर भी वो ठीक ठाक नहीं रहे, इनको छोड़कर मूसा अलैहिस्सलाम जब गए तूर सीना पे, अब मैं अल्लाह की हिदायत लेकर आता हूँ, बड़े भाई हारून आप ज़रा ख्याल करो, तो सामरी को जो है लीडर बना है वो उनको बहकाया, दिल में इनके भी चोर था, छोटे बहकावे में दिल की शरारत मिला के उसको बड़ी शरारत बदल दिया और बछड़े की परस्ती शुरू कर दिया। मूसा अलैहिस्सलाम जब वापस आए तौरात लेके तो कौम को शिर्क करते हुए देखे, फिर उन लोगों से नाराज़ हुए, उन लोगों में से जो बड़े मुजरिम थे चुन चुन के उन लोगों को सजाए मौत भी दी गई
और फिर ये लोगों को अल्लाह ताला लाकर सिनाए से उतार कर एक वादी में बसा दिया। मन्ना सलवा आता था इनके लिए, ऐसे नाशुक्र थे, यही खाना क्या रोजाना एक ही किस्म का, तो हमारे को होना प्याज हो गोला लहसन, हमको होना जो है दाल मसूर, हमको होना खीरा कंकड़ी कद्दू, ये चीज़ा दो। तो वो कुरान में आता फिसाई हा फूमी हा दसी हा बसली हा, ऐसी छोटी छोटी चीजें मांगे, अल्लाह दिया वो भी दिया, ठीक है लियो। बस गए, मुल्क कायम हो गया, खुश होना चाहिए था, नहीं, मिजाज में वही नाशुक्री, वही टेढ़ापन। अब मूसा अलैहिस्सलाम की लीडरी चुबरी, उनके जो अंदाज था लोगों को दावत और तबलीग वो करते थे, वो मारूफ का हुक्म भी देते थे, मुनकर से रोकते भी थे। अरे इन चालू हो गए, फिर मारूफ बार बार पेश कर रहे हैं, मुनकर से बार बार रोक रहे हैं, लिहाजा मूसा अलैहिस्सलाम के ताल्लुक से बदतमीजियां, उनके ऊपर झूठे इल्जाम। जो कौम को नजात दिला के लाया वो हीरो होना चाहिए, उसका मर्तबा, उसका मुकाम, उसकी इज्जत क्या होना, मगर वो नहीं है। उसका बिल्कुल उल्टा, मूसा अलैहिस्सलाम के ताल्लुक से दिलों में जहर, उनके ऊपर झूठे इल्जाम, यहाँ तक कि जिना का भी इल्जाम लगाए। अल्लाह ताला नबियों की इस्मत का इंतजाम करता, वो हिफाजत का, मूसा अलैहिस्सलाम जो है उनके इल्जाम से पाक साफ साबित हो जाते थे बार बार। तो सूरह अहज़ाब के अंदर उसका डिस्क्रिप्शन आता कि मूसा अलैहिस्सलाम को लेकर ये लोग जैसी साजिशें करते थे। वला तकुरु कल्लदीना आज़ो मूसा, तुम ऐसे ना हो जाओ जैसे कि वो लोग थे जो मूसा को तकलीफ देते थे। फबर अल्लाह मिम्मा खालू, जैसे उनकी बेहुदा बातें थी, अल्लाह तो मूसा को उससे अलग ही रखा। काना इंदल्लाह वजीहा, वो तो अल्लाह ताला के पास बहुत वजी था, इज्जत वाला था, मुकाम वाला था। ये डिस्क्रिप्शन हमको कुरान में मिलता है। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने इस कौम को लाकर प्रॉमिस लैंड में बसा दिया, जिसकी हिस्ट्री हम डिस्कस कर रहे हैं दो दिन से, जिसको आज हम अर्ज़ फिलिस्तीन के नाम से जानते हैं। तो वहाँ पर जब इनकी हुकूमत कायम हुई तो दूसरे लोगों को नागवार गुजरा, अरे ये लोग तो उधर चले गए थे मिस्र, फिर इधर आके हुकूमत कायम कर लिए। और फिर हुकूमत कायम करने के माने क्या है, कुर्सी पे एक आदमी को बिठा दिए जय जय बोलती, ये नहीं है ना उसके माने। हुकूमत के माने ये है कि सिस्टम बनाकर सिस्टम को चलाना, गवर्नेंस की कुछ पॉलिसीज होंगी, कुछ चीज़ों को डूज में, कुछ चीज़ों को डोंट्स में रखा जाएगा, मारूफ डूज में और मुनकरात डोंट्स में आएंगे। तो मारूफात और मुनकरात की तालीम होगी, तदरीस होगी, इशात होगी, मारूफ को राइज करने के लिए कानून बनेंगे, मुनकर को मिटाने के ऐसे कानून बनेंगे, इनाम इकराम और सजा तकरीम सारी चीज़ों के जो है वजाहत वहाँ पे होंगी। सल्तनत चलाने के लिए जैसा एक सिस्टम होना है, तो गवर्नेंस का एक नया सिस्टम लोगों के सामने आता। एक तरफ खानदानी हुकूमत चलती थी आल फिरौन की, दूसरी तरफ हम देखते हैं कि दूसरे बादशाह जो थे वो अपने आप को सैयारों और अजराम फल्कियात की आल औलाद जो है कहलाना पसंद करते थे, यानी हम चांद सूरज के बच्चे हैं, हमारी जो है बीवियाँ बच्चे वगैरह भी जो है मुख्तलिफ वीनस और मार्स वगैरह से आई हुई। तो ये कहानियाँ तो ना नस्ली खानदानी, ना ये झूठे कहानी सूर्यवंशी चंद्रवंशी की कहानी, ना ही दूर दराज के मुलाके जो थे वहाँ के शिर्क, इन सब से अलग एक पाक सिस्टम, खुदा की बंदगी का सिस्टम, जिसमें इबादत और इताअत का बैलेंस अप्रोच है, इसको बयान किया। तो ये कौम जो है इब्तदान उस सिस्टम को कबूल करी, अगरचे की सताती थी मूसा अलैहिस्सलाम को, लेकिन मजबूर भी थी, मजबूरी की हैसियत कबूल भी करती थी। फिर उस सिस्टम को लोग जो है कबूल करके चलाते रहे, तो जंगे हुई दूसरे सिस्टम के मानने वाले थे उन लोगों से, तो दुश्मनों से जब लड़ाइयाँ होती तो लड़ाइयों में भी अजीब किस्म के रवैये सामने आते, तुम्हारा खुदा जाके लड़ो, हमें तो ताकत नहीं, हम नहीं लड़ सकते। मगर बाज मोमिनीन थे जो कि साथ आने के वास्ते तैयार रहते थे, लड़ने के वास्ते तैयार रहते थे हक के लिए। ज़मीनें मिल गई और सल्तनतें मिल गई, दाखिल हुए, बसे, चलाए, नस्लों को उसके अंदर आबाद करे, और कुछ अरसे तक तो इस्लाही पहलू गालिब रहे, दोबारा फिर उनके अंदर बिगाड़ पैदा होना शुरू हो गया। तो जब तक इस्लाही पहलू गालिब रहे तब तक तो अल्लाह ताला उनका रौब दबदबा बरकरार रखा, जब बिगाड़ उनका ज़्यादा हो गया तो फिर उनका रौब दबदबा कम हो गया, आजू बाजू से अड़ोस पड़ोस से दूसरे दुश्मन ममालिक हमला करते थे, सताते थे। तो यहाँ बनी इसराइल के जवाल का वो पीरियड शुरू होता है, जिसके बाद उनको उठाने के वास्ते अल्लाह ताला तालूत को लीडरशिप देता है। तालूत 12 भाइयों में से बिन्यामीन की औलाद में से है, तो उन लोगों का ये बोलना था कि ये भाइयों में 12 में यहूदा एक भाई था, बड़ी बेटी बीवी के बेटों में से याकूब अलैहिस्सलाम की एक बेटा यहूदा था, उसी वजह से इन सबको मिलाकर कॉमन नाम यहूदी भी दे दिया गया। तो यहूदा के बच्चे नहीं है, उसके भाइयों के भी बच्चे शरीक है, मगर नाम यहूदी पड़ गया।
तो जब तालूत को लीडरशिप मिली तो एतराज था कि भाई तो छोटे भाई के जो है औलाद में से है, दौलत में भी कमजोर है हमसे, हैसियत रुतबे में भी कमजोर है, मगर उसको लीडरशिप से नवाजा जा रहा। तो अल्लाह ताला फरमाया कुरान मजीद में उसका डिस्क्रिप्शन देते हुए कि आते ना हूँ जिस्मा, उसको फिजिकल स्ट्रेंथ से अल्लाह ताला नवाजे, वाली इल्मा, और उसको मेंटल स्ट्रेंथ से भी नवाजे। अरे उसके दिमाग की सलाहियत भी जबरदस्त है और फिजिकल स्ट्रेंथ भी बहुत अच्छी है तालूत की, इस वजह से उसको लीडरशिप दी गई। तालूत को जब लीडरशिप दी गई तो निशानियों के तौर पे वो अपने साथ में वो लकड़ी का संदूक लाया जिसको ताबूत सकीना बोलते हैं, जिसमें मूसा और हारून अलैहिस्सलाम के छोड़े हुए कुछ सामान थे जिसको बतौर यादगार के लोग प्रिजर्व करते थे। तो ताबूत सकीना निशानी के तौर पर साथ में आया, लीडरशिप उनकी जो है तालूत की इस्टेब्लिश हो गई। वो फिर अपनी कौम को लेके जंग लड़ने के लिए निकले और फिर मैदान में पहुंचे तो जालूत के साथ में दुश्मनों का आमना सामना होता है। तो कल के सेशन में हम देखेंगे कि कैसा अल्लाह ताला ने दाऊद और सुलेमान अलैहिस्सलाम के जरिए से बनी इसराइल को उरूज से नवाजा। ऐसी इज्जत, ऐसा उरूज, वैसा उरूज तारीख के अंदर रिकॉर्ड्स में कहीं भी हमको नहीं मिलता। तो कल के सेशन में वो सारी बातें आएंगी। आज के सेशन से जुड़े हुए अगर कुछ सवालत वगैरह है तो आप चार्ट में जो है छोड़ सकते हैं, फिर मैं उसका हो सकता